छोटा सा तोता था, नाम था मिट्ठू। वह एक बड़े से जंगल में रहता था। उसके पंख लाल, पीले और नीले रंग के थे, बहुत ही सुंदर। सारे जंगल के जानवर उसके रंग बिरंगे पंखों को देखकर खुश हो जाते थे। एक दिन मिट्ठू उड़ते उड़ते जंगल के किनारे एक झोपड़ी के पास पहुंचा। वहां एक बुढ़िया चूल्हे पर रोटियां सेंक रही थी। मिट्ठू की नजर गर्मागर्म रोटी पर पड़ी। वह बहुत भूखा था। चुपचाप वह नीचे उतरा और फुर्ती से रोटी का एक टुकड़ा उठा लिया। बुढ़िया ने यह देख लिया, पर गुस्सा नहीं हुई। वह मुस्कुराई और बोली, अरे रे, चोर तोता, पकड़ा गया। मिट्ठू शर्म से लाल हो गया। सिर झुकाकर बोला, माफ कर दो दादी अम्मा, मुझसे गलती हो गई। भूख लगी थी। बुढ़िया ने प्यार से उसकी ओर देखा और कहा, जब भूख